चिंटू पानी ज़्यादा हो जाएगा पानी। हाँ हाँ ले ये लगा दो वो डालेगा मैंने। हाँ तुमने कितनी भी क्या कहाँ तो बोलने वाली है नहीं तुम बोलो तो ही नहीं क्या बोले एक बड़ा खंडर है यार तू तीन पाइप तोड़ दे ये लाओ तो नहीं हाँ वो वाला तोड़ दे काय से ऊपर ट्रैक्टर कड़े दियो बस ट्रैक्टर चलाया तो सर वो तो सुल्तान दान तो वापस थाने लाया कहाँ लेकर आए थाने नहीं बुलाया मैं तो वापस ऐसे आए वो मेरे महाराज पाइप तोड़ दियो मैंने ध्यान नहीं दियो सुल्तान का पाइप चला सुल्तान दान तो है वो टेस्टिंग लाया था नहीं मतलब 200 पाइप लाया ये 4 इंच वाला नहीं वही एकदम 13 फीट लाया नहीं फिर हमारे कसम वाला मिलती यार तुम जितना ला रहे थे 10 फीट लाया हम तो बहुत से आज वो पूछ रहा होगा कितना है एकदम 13 फीट लाया 13 फीट थी तो सांगाला भारत ते दिन दाम बड़ो नरम है आज तो महंगा भी तो है।